ऑफ अंडा पकोड़ा। और अब शेफ है नायरा और पीहू। नायरा और पीहू और विहान मिंडा। गैस ऑन हो गया हम लोग का। बैठो पीहू बैठो। अब इसमें हम लोग डालेंगे ऑयल फ्राई करने के लिए। वो इतना नहीं, ओ बाप रे ए ऐसे इतना ज्यादा तेल। अब हम लोग देखो अंडा पकोड़ा के लिए अंडा काटेंगे। मैं काटूंगी। तुम लोग नहीं काट पाएगा ना बेटा। मैं काट सकती हूँ, मैं सब्जियाँ काट सकती हूँ। ठीक है, तू पहले अभी आज पापा काटते हैं। देखो अंडा पकोड़ा के लिए तो दूर जाओ दूर जाओ दूर जाओ। मुझको तो नहीं। और छोटा काटना पड़ेगा। बना दिया आपने तो। विंडो विंडो सर्कल वाला विंडो। चलो अभी है ना इसको। तेल काला हो गया नायरा, मुंह में आ रहा है। नहीं इतना जल्दी कैसे होगा काला। तेल नहीं मतलब वो धुआं। ऐसे धुआं काला इसको ऐसे मतलब जल गया। नहीं नहीं इसको ऐसे। चलो रेडी है। यस रेडी द बैटर ऑफ अंडा पकोड़ा। यस यस चलो अब डाल दें। यस यस। हाथ लगा लो सबका न्याय। गणेश जी ये अंडा को ये भी बनाना। अभी तो तेल गरम ही नहीं हुआ था। रुक जाओ। हाँ रुक जाओ, तेल गरम होने। झरिया है झरिया। झरिया है ना हम लोग के पास।